हाय गाइस, अभी सभी को मेरा नमस्कार है। मैं हूं अभी इस टाइम दुबई में। मैं आप लोग को दिखाने के लिए जा रहा हूं दुबई का खूबसूरत जगह। और देख सकते हैं आप लोग, इधर का जगह बहुत खूबसूरत है और गाड़ी भी है, बहुत चल रहा है। देखो ये फूल कैसा बहुत अच्छा है, लेकिन मैं भी बहुत अच्छा देख रहा हूँ। अभी मैं जा रहा हूँ मेरे काम पे दूसरा ऑफिस में, थोड़ा उधर देखभाल करना है कैसा है। JLT पार्क में हूँ अभी दुबई में। जगह बहुत खूबसूरत है, लेकिन क्या करें, दुनिया का सबसे अमीर देश है और खूबसूरत भी है। देखो कितना क्लीन है रास्ता। तो चलो गाइस, मैं आप लोग को सब दिखाने वाला हूँ क्या क्या हो रहा है। अभी मैं इस टाइम हूँ दुबई का JLT पार्क में हूँ। देखो कितना खूबसूरत गाड़ी लेके जा रही है लड़की, और आप लोग भी देख सकते हैं। देखो गाइस, रोड जा रहा है। अब थोड़ा गर्म बढ़ गया, लेकिन सही है आज। देखो ये अरमादा 3 में उधर रहता हूँ, देख सकते हैं गाइस। सब कुछ अच्छा है। इसमें थोड़ा आगे रोड है और गाड़ी इतना पार्किंग है, लेकिन पार्किंग है गाड़ी इतना है, आदमी कोई भी नहीं दिखाई दे रहा। एक दो आदमी बस, सिर्फ पूरा रोड खाली है। देख सकते हैं गाइस, मेरे पीछे एक लड़की आ रही है। देखो वो भी जा रही है, गेम खेलने के लिए जा रही है। ये होटल है, क्योंकि आज होटल में सब कुछ आदमी आ रहा है, क्योंकि बैठा है अभी, क्योंकि सबका छुट्टी है ना आज, इसलिए। लेकिन मेरा छुट्टी नहीं, क्योंकि मेरा काम ही बहुत खतरनाक है ना, इसलिए मैं छुट्टी लेता नहीं हूँ। देख सकते हैं गाइस, बहुत अच्छा है यार, क्लीन है। रेस्टोरेंट है, इस तरफ से जा भी सकता है, लेकिन खाली अभी रात में ही जाता है। देखो उधर भी जा सकता है, उधर से भी, लेकिन मैं जाऊंगा ए लाइन पे। देख सकते हैं गाइस। तो अभी टाइम हो रहा है 10 बज गया सुबह का, लेकिन जा रहा है अरमादा 3, अरमादा 1। तो गाइस देख सकते हैं सब कुछ। तो मेरे पीछे कोई भाई लोग था, देखो आगे से रनिंग करके आ रहा है कोई आदमी लोग। एक्सरसाइज भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन जगह काफ़ी खूबसूरत है यार। इतनी खूबसूरत तो मैंने आज तक देखा भी नहीं था, कसम से सच कहूँ तो। और आगे थोड़ा जिम भी खेल रहा है, कुछ जिम विम कर रहा है फ्री में, बच्चे लोग खेल रहा है। सही, मैं आप लोग को दिखाने के लिए जा रहा हूँ कि सब कुछ इधर पे। तो भाई लोग, हो सके तो सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट भी कर दीजिए। लेकिन देखो आगे वो लोग रॉन्ग साइड में आ रहा है, ये चलना अच्छा नहीं है, वो गलत बात है। वो देखो रोड क्रॉस कर रहा है, जेब्रा क्रॉसिंग नहीं है, तो आगे देख सकता है। ये बात गलत बात है। देखो क्या बोलेगा शायद। तो भाई लोग ऐसे ही है। देखो अभी मैं जा रहा हूँ, क्या करें, अकेले चलना भी बहुत बुरी बात है, लेकिन क्या करें भाई लोग, अकेले तो चलना पड़ेगा लाइफ में। अकेले पैदा होना है, अकेले मरना है, तो अकेले चलना पड़ेगा। तो चलो गाइस, आते हैं, हम दिखाते हैं आप लोग को। देख सकते हैं कितना खूबसूरत जगह है। एक्चुअली इधर वीडियो फ़ोटो लेने का कुछ भी अलाउड नहीं है, पर मैं ले रहा हूँ, क्या करें। तो मेरे पीछे एक लड़की बैठी है, देख सकते हैं गाइस। और ये फुटबॉल ग्राउंड है, एक आदमी तो कोई भी नहीं है, लेकिन अभी इस टाइम नहीं होता आदमी, जब शाम को टाइम आदमी लोग फुटबॉल खेलते हैं। इधर पे एक पार्क है, पार्क में हर कोई आदमी इधर बैठा है। इधर देखो, क्योंकि यहाँ सब आदमी का छुट्टी होता है ना, इसलिए
तो आदमी लोग इंजॉय करने के लिए आता है फैमिली का साथ अकेले। तो मैं भी अकेले ही चल रहा हूँ। देखो मैं आपको दिखाने के लिए जाऊँगा। तो अभी मैं पहुँचने वाला हूँ थोड़ा टाइम के बाद में, देख सकते हैं अभी, क्योंकि आदमी लोग रनिंग कर रहा है। गुड ब्रो, अभी रनिंग कर रहा है। नहीं, इधर आदमी लोग है ना कि कोई आदमी एक्सरसाइज में फिटनेस में बहुत ध्यान देता है, लेकिन हमारा आदमी क्या है कि ध्यान ही नहीं देता, तो थोड़ा वो मुश्किल है। तो देख सकते हैं गाइस, आगे फिर जाए रोड क्रॉस करने के लिए, और ना तो हम लोग रोड क्रॉस नहीं कर सकते। तो देख लीजिए, इसमें लिखा है कि खाली स्कूटर और साइकिल लेने का अलाउड नहीं है, क्योंकि पैदल जाना पड़ेगा इसमें लेके नहीं जाने के लिए बोल रहा है। तो इस पर क्योंकि अभी खाली पैदल जाना है, पकड़ के हाथ में उठा के लेके जाना है, तो अलाउड नहीं है। लेकिन कोई आदमी सुनता नहीं है, फिर भी चला जाता है। तो हम लोग को सुनना चाहिए बात। तो मैं जा रहा हूँ, मेरे पीछे आदमी लोग भी आ रहा है, तो मुझे कोई परवाह नहीं, किसी कोई आ रहा है जा रहा है, बस मैं खुद पर ध्यान दूँगा। तो आगे रोड देख सकते हैं गाइस, काफ़ी खूबसूरत है। मैं अभी मेन रोड में आ चुका हूँ, तो देख लीजिए, जगह बहुत खूबसूरत है। पर देख सकते हैं गाइस, और छोटे बच्चे थोड़ा साइकिल घुमा रहा लगता है। तो देख लीजिए, देखो आदमी लोग आ रहा है, फिर भी कोई किसी सुनता नहीं है। मैं अभी उसको थोड़ा धक्के दूँगा, वो सुनता नहीं है। तो देखो उसको मैं बोलता हूँ अभी, क्या सुनता है कि नहीं, क्या करे, तो सुनता ही नहीं बात। अभी मैं पहुँचा हूँ दुबई में गाइस, देख सकते हैं। और मैं आप लोग को अभी जा रहा हूँ बहुत खूबसूरत जगह दिखाने के लिए। ओह माय गॉड, कितना साउंड दे रहा है, देख सकते हैं आप लोग भी। मैं अभी जा रहा हूँ, देख लीजिए गाड़ी बहुत आ रहा है, पर कोई बात नहीं, तो हम चल रहे हैं। लास्ट संडे भी इधर काम चल रहा था, लेकिन अभी भी काम चल रहा है, लेकिन अभी तक तो बना नहीं है, 1 हफ्ता हो चुका है। चलो गाइस, अभी हम लोग जा रहे हैं। ओके, जस्ट कूल डाउन। ये लोग साला सुनता नहीं है, इसका दिमाग नहीं है ये लोग का। ये लोग खोरे लोग साला बहुत हरामी है, इधर कोई सुनता नहीं किसी का बात। तो Do not ride your scooter or bicycle on the bridge. नहीं है लोग, Please dismount and walk with your scooter or bicycle. लेकिन अच्छा है। हाय ब्रो, गुड, देख सकते हैं आगे काम चल रहा है। देखो काम दुबई में सही यार, अभी आज काम चल रहा है, तो शाम तक बन जाएगा ये काम, क्योंकि इधर थोड़ा गवर्नमेंट भी टाइट है, सब कुछ बहुत टाइट है। सो भाई लोग रनिंग करके आ रहा है, तो हम देखते हैं। अभी मेरे पीछे एक स्कूटर लेके आ रहा है, मैं उसको थोड़ा दगी दूंगा, रोक लीजिए आप लोग, ठीक है ना। अभी मैं उसको दगी दूंगा। ब्रो, यू नो व्हाट इज दैट? So not allowed to scooter, right? Okay, slowly. Okay, careful. Okay, all right, good boy. अभी क्योंकि इसमें थोड़ा अलाउड नहीं है स्कूटर लेने का, किसी को चोट लग जाएगा तो अभी इधर मुश्किल हो सकता है। तो मैं आप लोग को जा रहा हूँ आगे, बहुत काफ़ी खूबसूरत जगह दिखाने के लिए, देख सकते हैं। बहुत अच्छा जगह है यार दुबई में, सच में। दुबई में हर कोई को आना चाहिए, दुबई में आना चाहिए, एंजॉय करना चाहिए, घरेनी लोग घुमाना चाहिए। लेकिन क्या करें, दुबई में आना किसी का
नसीब में होता ही नहीं। दुबई बहुत खूबसूरत जगह है यार। उसको मैं बोला स्कूटर नहीं लेने के लिए, लेकिन वो अच्छा आदमी था, सुन लिया ना। दूसरा आदमी होता तो मेरे साथ लफड़ा करता, पर मुझे भी लफड़ा करना बहुत अच्छा लगता है। तो क्योंकि हमें रूल्स फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि दूसरा कंट्री में आया है तो हर किसी को हमें रूल्स फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि दूसरा कंट्री में आया है तो ठीक है ना। तो स्कूटर लेने का लाइन ए वाला है, ए लाइन है स्कूटर लेने का, लेकिन दूसरा जगह नहीं लेने का। परिवार भी है इसमें, देखो देख सकते हैं। मैं आपको बहुत आगे आगे जाने वाला हूँ, बहुत अच्छा जगह लेकर, देख सकते हैं गाइस। जगह बहुत खूबसूरत है, पर मैं भी खूबसूरत हूँ थोड़ा थोड़ा, तो देख सकते हैं गाइस। जगह बहुत लगता है थोड़ा ताल जैसा है, लेकिन आगे फोटो भी ले रहा है कुछ लोग, लेकिन लगता है काले लोग, देख सकते हैं। जगह बहुत काफ़ी खूबसूरत है गाइस। हम भी लेंगे साला फोटो टोपला फाड़ के, देख सकते हैं गाइस। तो मैं अभी इस तरफ नहीं जाऊँगा, इस तरफ, क्योंकि बहुत थोड़ा लंबा है। मैं जाएगा इस तरफ जाएगा अंदर से, क्योंकि थोड़ा शॉर्टकट है, क्योंकि मैं थोड़ा जल्दी में जाना है, उस बिल्डिंग में जाना है। पर मैं थोड़ा इस तरफ से जाऊँगा। ओके, इसमें लगाया है देखो बड़ा पोस्टर बर्गर का, लेकिन मैं बर्गर खाता नहीं हूँ, तो देख सकते हैं गाइस। दुबई में ऐसे ही है, देखो बहुत महंगा गाड़ी इसमें पार्क में लगाया है, पता नहीं देखो ऐसे है, कोई भी नहीं इधर उधर, सही है कार, लेकिन नाम क्या है पता नहीं मुझे, तो आप लोग कमेंट में थोड़ा बता दीजिए। हाँ उधर भी देखो, उधर भी लगा है पार्क में। दुबई में ऐसा गाड़ी तो होती रहता है, मामूली बात है, लेकिन मैं भी एक दिन खरीदूँगा ऐसे कार। तो आप लोग का साथ सपोर्ट मिलेगा तो लाइक कमेंट फॉलो ज़रूर करिए गाइस। अभी मैं दूसरा वीडियो में आऊँगा।